All right, so today we have to discuss paper number 6. And as usual, in the first session, we will look at the objective portion. And in the second session, we'll go for the subjective portion. Or agar hum jaldi free ho gaye, to phir beshak ek paper jo hai wo hum is session mein hi review kar lenge. So I have I've selected two papers from the first year and two papers from second year as usual. Okay, so moving for the objective portion, the first question is, you know, I know there are people who do not quite agree with the division of India. अच्छा यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि इस पेपर के अंदर ना मैंने जितने भी ग्रामर के जो टॉपिक्स उठाए हैं वो मैंने आप लोगों की जो टेक्स्ट बुक्स हैं वहाँ से उठाए हैं ठीक है आपकी टेक्स्ट बुक से ही ज़्यादातर मैंने सेंटेंसेज ली हैं एंड दिस इज वट आई एम गोइंग टू डू इन द कमिंग पेपर्स एज वेल ताकि आपका वो टेक्स्ट एनालिसिस भी थोड़ा सा हो जाए अच्छा अब इसमें से मुझे बताएं कि दिस अंडरलाइन पोर्शन ठीक है दिस वन दिस इज एन एडवर्ब क्लॉज दिस इज अ नाउन क्लॉज दिस इज एन एडजेक्टिव क्लॉज और द मेन आई फील लाइक एडजेक्टिव क्लॉज क्योंकि पीपल को शो कर रहे हैं ना पीपल की क्वालिटी बता रहे एडजेक्टिव क्लॉज सर ओके एडजेक्टिव क्लॉज And what about let me ask the same question from Ariba. Ariba, आपने अभी answer किया ना? Yes, sir. Varsan, what do you think? Yes, sir. Varsan, is it an adjective clause? No, sir, it's adjective clause because it's defining more. Okay, so this noun that this clause is you know modifying. कौन सा noun? Yes. कौन सा नाउन है जिसको ये मॉडिफाई करी क्योंकि एडजेक्टिव नाउन को मॉडिफाई करता है ना सर पीपल पीपल इज पीपल और दिस क्लॉज इज बेसिकली अ क्लॉज फॉर यू नो पीपल अच्छा अब अगर हम इसको इसके फंक्शंस क्योंकि एक तो हम फंक्शनैलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से चेक करते हैं ना कि कोई भी क्लॉज है या कोई भी फ्रेज है तो उसका फंक्शन क्या है फंक्शन के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि अच्छा ये नाउन की जगह पे है तो नाउन क्लॉज है एडवर्ब की जगह पे है तो एडवर्ब क्लॉज है एडजेक्टिव की जगह पे है तो एडजेक्टिव क्लॉज है और अगर मेन है तो फिर मेन क्लॉज है अदर देन दैट हम इसकी जो बाय डिफॉल्ट इसकी जो नेचर है उसके अकॉर्डिंग भी हम देखें तो फिर ये कौन सी क्लॉज है लेट मी गिव यू सम ऑप्शंस इज इट आई वुड से दैट इज इट अ कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज इज इट अ रिलेटिव क्लॉज इज इट रिलेटिव क्लॉज इट इज अ रिलेटिव क्लॉज ठीक है और हमें कैसे पता चलेगा कि ये रिलेटिव क्लॉज है Because relative pronouns start हो रही है. Okay, and what is the relative pronoun that is used here? Who? Very good, very good. So the concept got clear. ठीक है आपको option भी correct option भी पता चल गया और आपको concept भी पता चल गया. ठीक है. So इससे मिलता जुलता अगर कोई question आपको paper में आता है तो आप बड़ी आसानी के साथ उसको trace कर लेंगे. Okay, Americans got a tiny taste of Pakistani truck painting in the summer of 2002 at the Smithsonian Folk Life Festival. The underlying part of the sentence is object clause, object phrase, object complement, or adverbial clause. Object phrase. Object phrase. I guess object phrase. Okay, object phrase. And Nabiha, what do you think? So I think it's a clause. Okay, how it is a clause? For clause, it is important that it must have a subject and it must have a verb. Okay, subject or verb usme lazmi hona chahiye. Object, yes. Subject and predicate. By predicate means ki minimum usme subject or verb ho. Agar aapko ye lag raha hai ki ye clause hai, to isme se mujhe bataye ki subject kaun sa hai aur iska verb kaun sa hai. No, sir, it's not a clause. It's not a clause. It's a I would say that it's basically it's a phrase ठीक है with so many phrases that ठीक है एक phrase है और उस phrase के अंदर काफी सारी क्या हैं further phrases हैं ठीक है अच्छा मैं phrases की भी dissection आप लोगों से करवाना चाहूंगा ताकि आपका concept जो है वो clear हो जाए अच्छा अब ये तो चीज clear होगी कि it's not a clause ठीक है जब ये clause नहीं है तो हम इसमें से ये वाला option भी खत्म कर देंगे और ये वाला option भी हम क्या कर देंगे खत्म कर देंगे फिर उसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं object complement फ्रेज का मुझे ये बताएं कि ये ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्यों नहीं है एनीवन हु कैन टेल मी कि व्हाई इट इज नॉट एन ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट सर
जी सर कैन आई टेल यस यस व्हाई नॉट एनीवन कैन टेल सर आई थिंक देयर इज नो ऑब्जेक्ट इन द सेंटेंस देयर इज नो ऑब्जेक्ट जिसके लिए हम इसको कॉम्प्लीमेंट के तौर पर लेकर आए सर यस सर मतलब कोई ऐसा ऑब्जेक्ट नहीं जिसको कॉम्प्लीमेंट दिया जाए ओके समवन एल्स सर आई थिंक इट्स नॉट फर्दर टेलिंग अबाउट एनी ऑब्जेक्ट ओके एनीवन एल्स Yes. Yes, sir. Same. Okay. Object complement के लिए ये जरूरी होता है कि जो जो complement है वो linking verb के साथ जो है ना वो sentence बना रहा हो यानी कि जो sentence के अंदर जो main verb है वो main verb क्या हो वो linking verb हो तो फिर हम जो है वो complement का word use करते हैं for the subject or the object. ठीक है अब यहाँ पे हमारे पास मेन वर्ब मौजूद है तो मेन वर्ब के बाद हमेशा क्या आता है ऑब्जेक्ट आता है और उस ऑब्जेक्ट के हवाले से जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है वो या तो क्या होती है वो या तो जो है वो क्या उसको बोलते हैं किसी एडजेक्टिव के जरिए दी जाती है ठीक है कि फर्दर एडजेक्टिव जो है वो ऐड किया जाता है जो कि उस वर्ब को क्या कर रहा होता है मॉडिफाई कर रहा होता है या फिर ऑब्जेक्ट के साथ हम जो है वो एडजेक्टिव यूज करते हैं ठीक है उसके साथ हम जो एडजेक्टिव यूज करते हैं वो फिर एडजेक्टिव ही कहलाता है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हम तब यूज करते हैं जब हम लिंकिंग वर्ब को यूज करते हुए सेंटेंस बना रहे हो तो फिर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट या ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का जो फॉर्मूला है उसको हम अप्लाई करते हैं अगर सब्जेक्ट के लिए सब्जेक्ट की कोई क्वालिटी बताई जा रही हो तो फिर हम उसको सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कह देते हैं और अगर ऑब्जेक्ट की बताई जा रही हो तो फिर हम उसको ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कह देते हैं अब यहाँ पे हमारे पास एक मेन वर्ब चूंकि मौजूद है तो इसलिए हम सिंपली वी विल गो फॉर द ऑब्जेक्ट बिकॉज आफ्टर दिस मेन वर्ब ठीक है एंड इट्स अ ट्रांजिटिव वर्ब सो वी नीड एन ऑब्जेक्ट और एक पूरा ऑब्जेक्ट होने की बजाय हमारे पास क्या है ऑब्जेक्ट तो मौजूद है बट दैट इज इन द फॉर्म ऑफ अ फ्रेज सो दैट इज व्हाई वी विल कॉल इट एन ऑब्जेक्ट फ्रेज यहाँ पे एक सिंपल ऑब्जेक्ट भी आ सकता है जैसे अमेरिकन गॉट मनी अमेरिकन गॉट बूटी अमेरिकन गॉट टेक्नोलॉजी अमेरिकन गॉट अट्रैक्टर ठीक है अमेरिकन गॉट एब्सोल्युटली नॉट कुछ भी हो सकता है सो दैट विल बी द ऑब्जेक्ट एंड बिकॉज हियर अ फ्रेज इज रिप्लेसिंग the whole of the object so that is why it is an object phrase acha ab isme se na hum iska iski jo phrase hai iski further dissection karte hain acha a tiny taste of pakistani truck painting ab ye kya hai a tiny taste of pakistani truck painting ye kis tarah ki phrase hai matlab agar main aapse puchu ki a tiny taste of pakistani truck painting to ye kis tarah ki phrase hai adjective okay adjective phrase hai ye Is it working? Yes, sir, मुझे तो ये लग रही है. Okay, somebody else. Phrase नहीं हो सकती क्योंकि painting verb है. Okay, in the painting यहाँ पे बेटा verb नहीं है. Painting is यहाँ पे painting जो है ना painting जो painting होती है यहाँ पे painting noun है. ठीक है पाकिस्तानी truck painting. मुसव्वरी तस्वीर कशी समथिंग लाइक दैट अच्छा अब ये जो पूरी फ्रेज है यहां पे यस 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 ये जो सर ट्रक के साथ जो पेंटिंग आ रही है ये जेरंड के तौर पे इस्तेमाल हो रही है यहां पे यस एज अ नाउन पेंटिंग जो पेंटिंग होती है ना जब पेंटिंग हम करते हैं या दैट इज अ जेरंड यस सर जेरंड अब ये सारी की सारी जो फ्रेज है ना दैट इज अ नाउन फ्रेज ठीक है उस नाउन फ्रेज के अंदर फिर देयर आर एडजेक्टिव्स लेकिन ये पूरी की पूरी फ्रेज है ना ये बेसिकली आ रही है ऑब्जेक्ट की जगह पर ठीक है ये जी दिस इज द ऑब्जेक्ट ठीक है अमेरिकन्स गॉट व्हाट अमेरिकन्स गॉट अ टाइनी टेस्ट ऑफ पाकिस्तानी ट्रक पेंटिंग ठीक है तो अब जैसे हम कहते हैं ना अमेरिकन गॉट अ टाइनी बिस्किट अमेरिकन गॉट अ टाइनी फुटबॉल ठीक है तो अब ये क्या है ये सारा का सारा जो एक अंडरस्टैंडिंग या कॉन्सेप्ट बन रहा है ना दिस कॉन्सेप्ट इज बेसिकली अ कॉन्सेप्ट ऑफ नाउन ठीक है क्योंकि ऑब्जेक्ट क्या होता है नाउन होता है तो उस ऑब्जेक्ट जो कि नाउन होता है उसकी जगह पर ये क्या है दिस इज द मेन फ्रेज दिस इज द मेन ऑब्जेक्ट यू कैन सी दैट फिर उसके बाद इन द समर ऑफ 2002 ये क्या है ये कौन सी फ्रेज है प्रेपोजिशनल ओके प्रेपोजिशनल फ्रेज एंड वर्किंग एज अ एडवर्ब अगर हम इसको आइसोलेशन में देखें तो फिर ये क्या है ये एक एडवर्ब फ्रेज है ठीक है जो कि क्या बन रही है यहाँ पे एडवर्ब फ्रेज जो है दैट इज पार्ट ऑफ द मेन फ्रेज ठीक है और उसके बाद एट द स्मिथसोनियन फोक फेस्टिवल तो ये पूरी की पूरी फ्रेज क्या होगी अगेन प्रेपोजिशनल फ्रेज वर्किंग एज अ
Adverb of place. ठीक है. अच्छा आप उसमें इसमें मुझे ये बताएं कि अगर मैं सिर्फ फोक लाइफ फेस्टिवल का आपसे पूछूं कि फोक लाइफ फेस्टिवल ये क्या है? Noun. Okay, फेस्टिवल इसमें नाउन है ना, ठीक है. और फोक लाइफ क्या है? Adjective. Very good. So this means के you can synthesize the sentence as well. आप sentence का जो synthesis है वो भी आप जो है वो कर सकते हैं. अच्छा आगे हम चलते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ. Whatever the reasons for having the painstaking work done, it is expensive. ठीक है. The underlying part of the sentence is an adverb, an adjective, or noun or compliment. Noun. Okay, how it is a noun? सर क्योंकि जो नेक्स्ट वाला है इट इज एक्सपेंसिव, ये इट्स एडजेक्टिव और मुझे ये सब्जेक्ट के तौर पर आ रही है और जो नेक्स्ट वाला जो है इट इज एक्सपेंसिव ये एडजेक्टिव के तौर पर है इसलिए मुझे लगा नाउ. ओके अब मुझे ये बताएं कि यहाँ पे क्या है ये इट जो है दैट इज द सब्जेक्ट एंड दैट इज प्रोनाउन. ओके इज जो है ये क्या है यहाँ पे ये लिंकिंग वर्ब है. Yes. और जो एक्सपेंसिव है दैट इज अ कॉम्प्लीमेंट. ओके एन एडजेक्टिव वर्किंग एज अ कॉम्प्लीमेंट. अब मुझे ये बताएं कि इन तीनों वर्ड्स में से ये जो व्हाटएवर द रीजन फॉर हैविंग द पेन्स टेकिंग वर्क डन इट इज एक्सपेंसिव. अब इसमें ये वाली जो फ्रेज है या क्लॉज है व्हाटएवर इट इज ये किसको किसके साथ इसका आपको स्ट्रॉन्ग रिलेशन फील हो रहा है? इट के साथ. ओके कैसे? Yeah. Well, because it is, I don't know how to explain it, but whatever the reasons for having the painstaking work done, it is expensive. क्योंकि ये उसको उसको वो उसकी तरफ इशारा है. Are we talking about this action, or we are talking about the happening of that action? I'm lost. ओके मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ. ठीक है जब हम कहते हैं कि मुझे बेशक लाख रुपए भी लगाने पड़े तो मैं इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लूंगा. तो ये जो मैंने कहा कि मुझे जितने भी पैसे लगाने पड़े तो इसका रिलेशनशिप किस चीज के साथ है? मेरे साथ है या एडमिशन के साथ है या एडमिशन लेने के एक्ट के साथ है? मुझे जितने भी पैसे लगाने पड़े इसका रिलेशन किसके साथ है? मेरे एडमिशन लेने के साथ. एडमिशन लेने के एक्शन के साथ है ना? या जैसे हम कहते हैं ना कि मुझे कुछ भी करना पड़े ना मैं आपकी मदद करूंगा. या मुझे कुछ भी करना पड़े मैं वर्दा की मदद करूंगा. अब ये जो मैंने कहा है कि मुझे कुछ भी करना पड़े इसका रिलेशनशिप वर्दा के साथ है, मदद के साथ है या उस एक्शन के साथ है जिसकी मैं बात कर रहा हूं? एक्शन के साथ है. राइट? या गॉट इट? यस यस. यहां पे व्हाटएवर द रीजंस दिस मींस कि वी आर टॉकिंग अबाउट द रीजंस. ठीक है व्हाटएवर द रीजंस फॉर हैविंग द पेनस्टेकिंग वर्क इट इज एक्सपेंसिव यानी कि द एक्शन दैट इज बीइंग परफॉर्म्ड इज एक्सपेंसिव. ओके अब यहां पे ये लिंकिंग वर्ब है बेशक लेकिन है तो वर्ब तो जो चीज वर्ब को मॉडिफाई करती है हम उसको क्या बोलते हैं? Adverb. ठीक है और यहाँ पे जो adverb of reason ये basically adverb of reason है लेकिन indefinite है. ठीक है whatever के जरिए इसको क्या कर दिया? Adverb of reason को indefinite कर दिया. ठीक है indefinite adverb of reason है. ठीक है? Yes. Okay. Yes, sir. Next चलते हैं choose the sentence with adjectival clause. Sorry adjectival phrase. आप इसको एडजेक्टिव फ्रेज भी बोलते हैं आप इसको एडजेक्टिवल फ्रेज भी बोलते हैं. ठीक है सो दिस इज अगेन यू नो अमेरिकन ब्रिटिश डिफरेंस बट यू कैन कॉल इट एडजेक्टिव फ्रेज और एडजेक्टिवल फ्रेज यू नो देयर इज नो हार्म इन दैट. द ब्यूटीफुली ऑर्गेनाइज्ड फंक्शन वाज एंजॉयड बाय एवरीवन या द ओल्ड कार वाज सीन यू नो परफॉर्मिंग बेटर देन द न्यू वन. यस Sir, I think second option was the old second car option. Was seen. Okay, यहाँ पे आप the old car. ठीक है, so car is the noun
And when we say the old car, so is pe jo the hai, that is, I would say that definitive adjective. Okay. And old is, I would say that an adjective of age. Okay. Or whenever we have more than one, as a noun, ya matlab kisi bhi cheez ke taur par jab hum ek se zyada jab hum le aate hain, to wo kya ban jata hai? That becomes a phrase. Okay. Lekin mujhe ye bataye ki ye the old car hai. Okay. Is that an adjectival phrase or this is, I would say that this is again, this is a noun phrase. Now it sounds like a noun phrase. Now it sounds like a noun phrase. Okay, I'm upar chalte hain. The beautifully organized function was enjoyed by everyone. Okay, ab isme hum baat kar rahe hain kiski? Function ki. ठीक है अच्छा आप मुझे ये बताएं कि the beautifully organized ठीक है okay it's one fine function the beautifully organized आप इसमें ये बताएं कि organized जो है ठीक है what is organized it's a verb ठीक है and here this verb is working as a verb you know it's participle it's a participle ना मुझे ये बताएं कि ये पार्टिसिपल जो है ये यहाँ पे एज अ मेन वर्ब आया हुआ है या एज अ एज एन एडजेक्टिव आया हुआ है एज एन एडजेक्टिव ओके दिस इज एन एडजेक्टिव और ये जो ब्यूटीफुली है दिस ब्यूटीफुली व्हाट इज दिस एडवर्ब के क्या फंक्शंस होते हैं सेंटेंस के अंदर एडजेक्टिव को verb को और किसी और adverb को modify करता है। Yes, adjective को, adverb को या किसी और adverb को क्या करता है? Modify करता है। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि am I audible? Oh, sorry, it's back, I think. Okay, light chali gayi thi, but meri battery mere saath hai, toh hum jaldi concept ko yahan pe clear kar lena. अच्छा अब मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जो beauty है मतलब अगर हम सिर्फ इसको देखें the beautifully organized अब ये क्या बनती है that becomes a phrase ठीक है and that is an adjective phrase ठीक है which is modifying this noun which is the noun ठीक है function was enjoyed by everyone organized function was enjoyed by everyone अगर हम कहते हैं तो organized उसमें क्या है adjective है ठीक है adjective और sorry sir Sarosh आपके background में बहुत noise है if you could please mute your mic thank you okay All right. So यहाँ पे आप इसको देखें कि function यहाँ पे आपके पास noun है organized जो है और जब हम कहते हैं organized function unorganized function ठीक है beautifully organized function तो अब इसमें organized is the adjective और this part is modifying this adjective and this is an adjective phrase ठीक है यहाँ पे जब आप कहते हैं the old car तो it is a noun phrase ठीक है क्योंकि old जो है ना old Yes, old here is working as an adjective, but old jo hai, that is a noun as well. Okay, that is a noun as well. So jo strongest possibility of being an adjective phrase hai, wo yahan par hai, the beautifully organized ke andar. So that is an adjective phrase, and this is the correct option. Okay. I literally first thought ki shayad maine blunder maar diya, but thank God I was right. Okay. Congratulations. Okay, the cat sat on the mat and trapped the rat. Sir. So which one of the following figure of speech is exemplified by this sentence? Consonance, assonance, alliteration, or anaphora? Assonance. What is assonance? Quickly tell me. Sound of vowels. Yeah, repetition of vowel sound. Repetition of vowel sound. And repetition of vowel sound. Yeah. Repetition of consonant sound is consonance.
ठीक है, अगर सिर्फ कॉन्सोनेंट रिपीट हो रहे हैं, एंड रेपिटेशन ऑफ यू नो सिमिलर वर्ड्स, ठीक है, इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर दे आर होमोफोन्स और नॉट, और यू नो साउंड या लेटर्स कुछ भी रिपीट हो रहा हो, तो उसके लिए जो जनरल टर्म है दैट इज एलिट्रेशन. लेकिन एलिट्रेशन में ये होता है कि एलिट्रेशन में हम ना फोनेटिक्स का ख्याल नहीं रखते, ठीक है, यानी कि अगर ए रिपीट हो रहा है तो ए की साउंड बेशक, क्योंकि ए देखे ना, अगर मैंने आपको फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन पढ़ाई थी कि ए जो है दैट इज ए आ आ ए आ, तो इसके काफी सारे साउंड्स बनते हैं. तो हम एलिट्रेशन में साउंड का ख्याल नहीं रख रहे होते, हम लेटर या मिलते जुलते साउंड्स आते हैं तो हम उसको एलिट्रेशन कह देते हैं. बट कॉन्सोनेंस के अंदर एग्जैक्टली सेम कॉन्सोनेंट रिपीट हो रहा होता है और एसोनेंस के अंदर एग्जैक्टली सेम वॉवल जो है वो रिपीट हो रहा होता है. एनाफोरा क्या होता है क्विकली मुझे बता दें. Anyone? Sir, if a sentence or word is repeated again, like if poem mein, if I was anaphora. Yes, yes. If is anaphora, कि जब मतलब जब आपने पांच लाइनें लिखी हैं और पांच लाइनों के स्टार्ट में एक ही वर्ड रिपीट हो रहा है तो that is called anaphora. ठीक है. उसके बाद the character which do not evolve and usually remain same throughout the story are called static character. Static. Okay. A fire station was burnt down. Following sentence is an example of irony. Irony. That is an example of irony. Okay. Very good. Uske baad identify the correct sentence in terms of subject verb agreement. My battery is about to die, so I want to do it quickly. Table. The sugar and flour are needed for the recipe. I feel like D one. That is right. D, because here subject verb agreement jo hai, sugar and flour two hain, to yahan pe is nahi aana chahiye. Fir uske baad yahan pe sugars keh diya, to it is uncountable, to iske sath s nahi aa sakta. Fir yahan pe two sugars, to that is absolutely, I would say that irrational to use this kind of I would say that connection or combination. So option D is the correct option. Uske baad yahan pe maine aap logon ko bata diya tha group ke andar bhi ki that is future perfect continuous tense. अब मुझे बताएं कि फ्यूचर परफेक्ट कंटीन्यूअस का कॉम्बिनेशन कहां पर है. सब्जेक्ट प्लस विल हैव बीन प्लस प्लस पास्ट पार्टिसिपल ऑफ द मेन वर्ब. सर डी वाला इजंट फर्स्ट सर सी ऑप्शन सी डी ऑप्शन डी में है सर सी सी में हेड है सर आवाज नहीं आ रही. आई वाज सेइंग दैट सर या future perfect continuous tense. So future perfect continuous is subject plus will plus have been present plus present participle. Present participle means ing form. Okay sir, mujhe laga aapne kaha future perfect tense. Yes, lekin mere group mein bata diya tha na ki aapne future perfect continuous tense batana hai mujhe. Maine group mein message karke bataya tha ki yahan pe future continuous nahi hai, future perfect continuous hai. सर मैं ग्रुप लेट ज्वाइन किया था जब मैं टेस्ट सॉल्व कर चुका हुआ था, मुझे लगा कि इसमें से चार ऑप्शन ही, मैंने इसका एमसीक्यू रैंडम मार्क कर दिया था. नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम. द मेन थिंग इज कि आपका कांसेप्ट आपको समझ आ जाए तो दैट इज जी. अच्छा इज इट ए द सेम सॉरी आई एम इंटरप्टिंग ए सब्जेक्ट यस हैज एंड हैव हैज एंड हैव ओके इन ए यस दिस वाज अ ट्रिक. जब हम फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस बना रहे होते हैं ना तो फ्यूचर यू नो फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस विल हैव यूज करते हैं वेदर द सब्जेक्ट इज सिंगुलर और प्लूरल. ठीक है. दिस वाज अ ट्रिक. सम आई वुड से दैट सम डंपोस लाइक मी दे विल लुक एट दिस एंड दे विल करेक्ट इट बट द करेक्ट ऑप्शन इज द ऑप्शन डी. अब यहाँ पे क्या है कि yeah, I was indirectly trying to call you Dumbo. Okay, तो यहाँ पे हम इसलिए नहीं कह सकते. Yeah. यहाँ पे past tense है, मतलब ये वाला यहाँ तक connection ठीक आ रहा है लेकिन. No, मैंने ये paper attend. Okay. So electricity is back. Electricity is back and we are good. उसके बाद जो last sentence है, identify the sentences with the use of personification. जी तो सी वाला द ट्रीज आर यूजिंग इन द नहीं सॉरी बी वाला ऑप्शन बी. ओके नो सर सेकंड वन द ट्रीज वर ऊजिंग इन द फॉरेस्ट. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऊजिंग. बहना हम बहना no ooze means you know when you are ungna nahi hota jo to go for a short term sleep half asleep. I was oozing. Main oong raha tha sirf.
like dizzying. Dizziness. Dizziness is. वो तो चकराना होता है. Yeah, dizziness is because of something external. Okay, you're feeling good, but because something happened in the environment, and because of that, you were feeling dizzy. जैसे because of suffocation, because of some humid weather. So dizziness is a negative connotation. जो oozing होता है ना, oozing के like you are in a plane or you're sitting in your couch in your sofa and you just lay down. और उसके बाद अपनी आंखें बंद करके हल्का हल्का सा उंग रहते हैं. सो oozing इज अ पॉजिटिव कॉन्टेशन फॉर स्लंबर फॉर हाफ ओके. ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन. व्हाई नॉट ऑप्शन सी. अ वाइज मैन स्पोक एंड लॉस्ट द डिबेट. इसमें कोई पर्सोनिफिकेशन यूज नहीं हुई. यस. द कंडीशन विद पर्सोनिफिकेशन इज दैट व्हेन यू आर एट्रीब्यूटिंग ह्यूमन क्वालिटीज टू नॉन ह्यूमंस. ठीक है. तो यस, ह्यूमन क्वालिटीज फॉर ह्यूमंस इज नॉट पर्सोनिफिकेशन. ठीक है. तो यहाँ पे व्हेन यू आर शोइंग द ट्रीज एज इफ दे आर स्लीपिंग, सो दैट इज पर्सोनिफिकेशन. और कुछ बच्चे जो हैं उनको लग रहा होगा कि शायद ऑप्शन सी, क्योंकि यहाँ पे जी एक कोई पर्सन है तो उसकी कोई बात हो रही है, तो शायद दैट इज पर्सोनिफिकेशन. बट व्हेन यू आर पर्सोनिफाइंग पर्संस, यू आर नॉट, कोई बाप को बहुत बड़ा तीर नहीं मार रहे होते जब आप persons को personify कर रहे होते हैं. ठीक है. So when you personify things, objects which are not actually persons, so that is called personification. ठीक है. कि you are making them as if they are person. ठीक है. So it's a process of making something person, to personify something. So जो personification का जो concept है वो आपको clear होना चाहिए. तो आपने इस तरह के जो चीजें हैं उस पर आपने confused नहीं होना. So option B is the correct option. Got it. But option C, कौन सी figure of speech है? यहाँ पे तो it's not a, अगर आप इसको figure of speech के point of view से देखते हैं ना, तो it is a pun. ठीक है. Pun basically puns are lines full of wisdom. ठीक है. Puns are lines full of I would say that some spicy logics. They try to teach you different kind of wisdom or different kind of knowledge using some spicy words or spicy style. Ab iske andar spicy style kya hai? A wise man spoke and lost the debate. Ab koi, anyone who can interpret this line for me, like it's a pun. Matlab jis tarah urdu mein bolte hain, akalmand insaan ne baat ki aur wo debate haar gaya. Yes, ये तो आपने तर्जमा किया, बहुत बहुत शुक्रिया. But I'm interested. A wise man wouldn't lose a debate, right? Yes. Okay. Yes. लेकिन डिबेट में बोलते ही तो है ना. Okay. Yeah, but it's a pun, ना? He lost the debate. बोलने से भी वो डिबेट कैसे हार गया? Yes. This is how it is a pun. देखें अब हुआ ये. How Anika? Yes, yes. Go on. We have like 9 minutes. किस तरह? How is it a pun, sir? Sorry. Okay. होता इस तरह से है कि when like for example let's say कि मुझे participants में से कोई participant select करने दो, जिसका नाम सामने आएगा मैं उसी को ही ले लूँगा. Okay. Let's suppose me and Nabiha, ठीक है, we are having a debate. ठीक है. अब मैं बोली जा रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ एंड नबीहा जो है ना वो मेरी बात को बहुत गौर से सुन रही है. ठीक है. सो राइट नाउ शी इज विनिंग. ठीक है. एंड शी इज बीइंग वाइज. इंस्टेड ऑफ रिटेलिएटिंग, इंस्टेड ऑफ रिस्पोंडिंग बैक, शी इज प्रोसेसिंग व्हाटएवर आई एम सेइंग. यस, शी इज प्रोसेसिंग व्हाटएवर आई एम सेइंग. बट द मोमेंट शी विल रिटेलिएट, ओके, उसका वो जो थॉट प्रोसेस था और उसकी जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सिनेरियो थी वो उसकी खत्म हो जाएगी. एंड नाउ शी हैज रिप्लेस्ड मी. ठीक है. नाउ द वे आई वाज स्टूपिडली फाइटिंग विद हर, नाउ शी इज डूइंग द सेम थिंग एंड शी हैज लॉस्ट द डिबेट. ठीक है. इट्स अ स्विस प्रोवर्ब. स्विट्जरलैंड की एक प्रोवर्ब है कि अ वाइज मैन स्पोक एंड लॉस्ट द डिबेट. के जैसे ही आप गुफ्तगू का हिस्सा बनते हैं तो बस समझे कि आपने वो डिबेट जो थी वो हार दी. जब तक आप खामोश रहते हैं तो तब तक यू आर पार्ट ऑफ द गेम. यानी कि सर खामोश रहना बहुत बेहतर होता है. खामोश रहना बहुत बेहतर होता है. ठीक है. वो हदीसे पाक भी है ना कि मन सामता नजा. जो खामोश रहा उसने निजात पाई.
Well, and also أصمت. Yes, yes. Yeah, exactly. Yes, yeah. So today we did 10 MCQs. अच्छा अब नेक्स्ट जो आपका पेपर होगा ना उसमें आई एम इंटरेस्टेड कि मैं आपको ना जो क्वेश्चंस दूं ना उसके मैं आपको ऑप्शंस ना दूं ओ मैं माइक अनम्यूट नहीं था यस आई वांट टू गिव यू लाइक 10 और 15 और 20 एमसीक्यूज बट विदाउट ऑप्शंस मतलब मैं सिर्फ ऊपर बता दूं आपको और उसके बाद मैं नीचे एक ऐसे करके लाइन छोड़ दूं और आपको बोलूं कि यहां पे अपना आंसर लिखें वुड दैट बी ओके दैट्स इंटरेस्टिंग Yes, sir, it's interesting. Because अब तक आप लोगों ने इतनी प्रैक्टिस कर ली है इतनी आपने चीजें तो now you should be able to identify things by yourself. क्योंकि अगर आप by yourself identify नहीं कर सकेंगे तो फिर वहां पे आपके लिए पेपर में प्रॉब्लम होगी सो आई वॉन्ट के जो नेक्स्ट फोर पेपर हैं उसमें इट शुड बी होली सोली बेस्ड ऑन योर अंडरस्टैंडिंग ओके आउट ऑफ 12 पीपल हाउ मेनी आर विद मी इन दिस You can just raise your hands. Me. Okay, so I have I've got five people with me. Five people are raising hand. जैसे ही six होते हैं तो बस समझो कि it is decided. Sir, repeat करें please. Sorry, I couldn't hear you. I was saying कि out of the participants कितने लोग हैं जो इस चीज से agree करते हैं कि yes this is how the next paper should be. Okay, wow, that's wonderful. So nine people. So it is decided that your next aapke four papers honge, usme there won't be any MCQs. There will be just a question, and after the question, yes, coming jitne bhi hamare four papers rehte hain, to us sab mein there will be a question, aur uske baad niche line hogi, and you have to get the answer by yourself. ताकि मुझे पता चले ना कि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग कितनी है क्योंकि एमसीक्यूज़ में तो फिर भी आप तुक्का लगा लेते हैं आपको एमसीक्यूज़ समटाइम्स बहुत ज्यादा फैसिलिटेट कर रहे होते हैं ओके यू कैन लोअर योर हैंड्स आई एम गोइंग टू स्टॉप दिस रिकॉर्डिंग और उसके बाद वी हैव 5 मिनट्स इसमें अगर आपने कोई क्वेश्चन वगैरह करने हैं तो